जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। आज हमारे वर्कशॉप में आई है होंडई एसेंट 2008 मॉडल और ये पेट्रोल वर्जन है। कस्टमर की कंप्लेंट थी कि इसमें बहुत ओवर रेस हो रही है और इंजन से कोई तगड़ा नॉइज़ आ रहा है, जिसको हम डायग्नोस कर रहे हैं उस टाइम पे। देखिए, और इसको हमने डायग्नोस किया तो पता लगा इसका बेल्ट का एडजस्टर बेरिंग जो है जाम हो गया था और इसकी बेल्ट भी बहुत बुरी तरीके से ख़राब हो गई थी। ये देखिए बेल्ट की कितनी बुरी कंडीशन हो रखी है। ये इसमें नई बेल्ट इंस्टॉल कर रहे हैं। इसमें 4PK 850 नंबर बेल्ट इंस्टॉल होती है। ये देखिए, और ये बेल्ट इंस्टॉल हो रही है और ये बेल्ट इंस्टॉल करने में थोड़ा सा वक्त लगता है। और इसका एडजस्टर बेरिंग भी बहुत ज़्यादा जाम था। ये देखिए इसका बेरिंग, इस पर नया बेरिंग इंस्टॉल कर रहे हैं हम। ये देखिए SKF का ओरिजिनल बेरिंग। हमेशा ये बेरिंग ब्रांडेड डालना चाहिए। और इसका एयर फिल्टर हमने खोल के चेक किया और टोटल भी खोल के चेक किया, जो कि दोनों ही बहुत डस्टी हो रखे थे। अब हम दोनों को ही क्लीन करेंगे। ये देखिए इसका एयर फिल्टर है जो बहुत ज़्यादा डस्टी था। हालांकि एयर फिल्टर हमेशा साफ़ कर देना चाहिए 2000 किलोमीटर के आसपास में। ये देखिए कितना गंदा इसका फ़िल्टर था। हालांकि हमेशा फ़िल्टर जब भी गंदा हो से चेंज करना चाहिए, पर एक कस्टमर का कहना है उन्हें 100 किलोमीटर कहीं अर्जेंट जाना है, उसके बाद गाड़ी की सर्विस करवानी है, इसलिए फ़िलहाल हमने पुराना ही इंस्टॉल कर दिया। ये देखिए इसका हम टोटल क्लीन कर रहे हैं। ये MC का टोटल क्लीनर है, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए पूरा टोटल क्लीन कर दिया। टोटल में बहुत ही ज़्यादा गंदगी थी, इससे पूरी गंदगी टोटल की बाहर आ जाती है। ये देखिए, और अब सब फिटिंग कर रहे हैं। बेल्ट भी इंस्टॉल हो चुकी है, बेरिंग भी इंस्टॉल हो चुका है, एयर फिल्टर टोटल सब साफ हो चुका है। ये देखिए, और अब हम आपको गाड़ी का साउंड सुनाएंगे। गाड़ी का साउंड बहुत ही स्मूथ हो गया है। ये देखिए ये फिट हो रहा है। ये देखिए गाड़ी का साउंड कितना स्मूथ साउंड हो गया है। और अब ये गाड़ी कस्टमर को देने के लिए रेडी है। ऐसे ही जुड़े रहे हमारे साथ, ऐसी वीडियो पाने के लिए। और अगले समस्या के साथ फिर मिलते हैं दोस्तों। जय हिंद।